everyone, how have you been? I hope you're doing great. I hope you're in pink of your health. Welcome to the very session. This is your English educator, Nidhi Arora. Now, today's topic is going to be all about the summit within, okay? So, as we have discussed in our previous class, in our previous session, as to what the summit within was all about, today, here in this session, we are going to be discussing, we are going to be discussing a lot more about the things that are from your, like, that are important from your examination point of view, as well as the second part of the topic, okay? So don't worry, I will brief it out to you as to what your third part says. In case if you want to keep a tab on the same, then please go check out the part one in my previous videos. You can just easily search it from the playlists, and here is how we begin with our next part, okay? So, the summit within ka matlab kya hota hai beta? Before I go on and on and on with the topic, please hear me out. Summit hota hai beta koi bhi cheez ki height ka top, peak hota hai shikhar. ठीक है, तो शिखर जो हमारे अंदर हो, ओके? तो ये जो हमारी स्टोरी है, बहुत प्यारी स्टोरी है कि माउंट एवरेस्ट को कितनी बारी क्लाइम करा है, कैसे क्लाइम करा है. तो यानी कि ये जो शिखर की बात हो रही है ना, इसमें पूरा एक्सपीरियंस बताया कि माउंटेन क्लाइम, यानी कि माउंट एवरेस्ट, द ऑलमाइटी माउंट एवरेस्ट को क्लाइम करने के बाद का जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहा. लाइक डिड आर author achieve zen? Did our author achieve whatever he wants or he ever wanted in his life? क्या उनके जो notions हैं, what were the nuances that have been found prevalent after him getting or having been able to achieve so much of success, उसके बाद क्या उन्होंने humbling nature को attain करा या नहीं करा, उस चीज़ के बारे में हम इस part के बारे में पढ़ेंगे. तो उनका throughout experience वो हमें बता रहे हैं, okay? तो summit यानी कि होता है जी शिखर, okay? तो शिखर के बारे में पढ़ते हैं जो हमारे खुद के अंदर है, यानी कि पहाड़ की चोटी या फिर peak. तो summit का मतलब होता है किसी भी पहाड़ की peak, जो highest point होता है ना, दैट इज समिट, दैट इज पीक. ठीक है, तो यूजुअली ये हाइट्स के लिए ही यूज होता है, माउंटेन्स के लिए यूज होता है. बट बिफोर वी गो ऑन, बिफोर वी प्रोसीड, लेट मी जस्ट वॉक यू थ्रू अराउंड सम ऑफ द थिंग्स दैट आर नेसेसरी फॉर फ्रॉम अन अकेडमी परस्पेक्टिव. सो इन केस इफ यू आर ऑलरेडी प्लानिंग ऑन टू गो फॉर अ परचेज, बेटा अगर आप अन अकेडमी प्लस सब्सक्रिप्शन की तरफ कैप्टिवेटेड हो, इंक्लाइंड हो, या फिर परचेज करने का कुछ भी सोच रहे हो, तो मैं आपको पहले से एक डिस्क्लेमर दे देती हूँ. ये एक सिंगल मोस्ट कोड है Nidhi01 के नाम से. इस कोड को अगर आपने लगा डाला तो आपकी लाइफ हो जाएगी जिंगा लाला, बिकॉज दिस कोड विल स्ट्रेट अप टेक यू टू आर फ्लैट 10% ऑफ डिस्काउंट ऑन अन अकेडमी ऑन एनी ऑफ द प्लान्स दैट यू यू नो परचेज फ्रॉम अन अकेडमी प्लस. ओके, तो ये कोड अच्छे से आप अपने आप को वाकिफ कर लीजिए. नाउ अनदर थिंग दैट आईड लाइक टू स्प्रिंकल अपॉन इज माई इंट्रोडक्शन ऑफकोर्स. सो एज लाइक मैनी ऑफ यू डोंट ऑलरेडी नो, बट सम इफ यू डू, बट जस्ट इन केस लाइक इट्स फॉर द वंस हु डोंट बेसिकली. सो हियर इज वॉट माई इंट्रोडक्शन लुक्स लाइक. सो डियर लर्नर्स, वेलकम टू द क्लास. एंड एज आईव मैंशनड ऑलरेडी मैंशन माई नेम इन दिस वेरी क्लास इन द स्टार्टिंग from the very starting that my name is Nidhi Arora and I'm your English educator only on Unacademy, India's largest online learning platform. Okay, now apart from my name, I do possess some kind of specifications and qualifications, which you may like to call it. And this is like more or less how it looks like, and I will quickly walk you through around the same. Okay, I am not sure that you really do care about these things, but in case you do, then here is what my accountability says like basically. So I have been in EdTech space for quite a good while now, don't you worry at all. And in all of my years of experience in teaching, I have successfully mentored and coached more than 5,000 students till date, who were slash are primarily from SSC and NDA backgrounds. Not just that, I've also tried my hands on CBSE and state board aspirants as well. Now, speaking of my own self, then I'm an Inspire scholar. You must have heard of this government scheme, and a NET LS qualified, and I've written GMAT as well.
स्पीकिंग ऑफ माई ओन एजुकेशनल बैकग्राउंड, देन आई हैव यू नो आई एम अ ग्रेजुएट इन केमिस्ट्री फ्रॉम हंसराज कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी. नॉट जस्ट दैट, आई एम ऑल्सो अ पोस्ट ग्रेजुएट इन केमिस्ट्री इटसेल्फ फ्रॉम जामिया. ओके, सो दैट्स प्रीटी मच अबाउट माई इंट्रोडक्शन. इफ़ यू वॉन्ट टू नो मोर अबाउट द इनसाइट्स, देन आई सजेस्ट यू, आई हाईली रिक्वेस्ट यू टू kindly stick by the session in order to get your thoughts you know asserted and in process, basically get your thoughts in symmetry basically. चलो अब जो है बेटा, मैं आपको अनअकैडमी के कुछ फंडामेंटल और इम्पॉर्टेंट फीचर्स के बारे में बताना चाहूँगी ताकि आप अच्छे से वाकिफ हो जाओ एंड मेक श्योर दैट यू मेक द बेस्ट यूज़ ऑफ इट, मेक द फुल यूज़ ऑफ इट बेसिकली. ठीक है, तो सो वन सच फीचर इज नेम्ड बाय बग्स बाउंटी फीचर. हमारा ना बहुत प्यारा फीचर है बग्स बाउंटी फीचर. बेसिकली इसमें एक अपॉर्चुनिटी है, इट्स एन अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल यू लर्नर्स देयर टू यू नो मे बी prove it to show your sass maybe. Aap, you could just be the first one to report that particular issue and you will be just rewarded and you can just claim your prizes. Okay, आप report कर सकते हो कि किसी भी inappropriate content को, कोई भी अगर आपको video में दिख रहा है तो inappropriate content को video में report करने के लिए जो form है वो description box में दिया गया है इसी video के. Yes, जी हाँ, you heard me fine. आपको इसी वीडियो के नीचे दिया गया है, आप उसको अच्छे से क्लेम कर सकते हो. ठीक है, जाके जस्ट गो चेक इट आउट, ट्राई योर लक एंड प्लीज रिपोर्ट. ओके, ऑन दैट नोट लेट्स प्रोसीड अहेड. अब अनअकैडमी के आस्क डाउट फीचर के बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ बेटा. अनअकैडमी पे आस्क डाउट इज अ ब्रिलियंट एंड एन इन इम्पैकेबली ग्रेट फीचर वेर इन यू कुड जस्ट आस्क अनलिमिटेड डाउट्स. आप मतलब जैसे सिरी को परेशान कर देता है, एलेक्सा को परेशान कर देता है ना, सो वी हैव समवन ऑन अनअकैडमी हु इज देयर टू रिजॉल्व ऑल ऑफ योर्स कन्फ्यूज फेसेस एंड दीज इशूज. ठीक है, you just simply need to do like is all you need to do is just follow these simplistic steps and these steps are basically आपको जाना है Unacademy पे, आस्क अ डाउट पे क्लिक करना है, किसी भी टाइम पे अपने डाउट पूछ सकते हो, आपको हाई क्वालिटी वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगी, इंग्लिश हिंदी दोनों में मिल सकती है मिलेगी, आपको एग्जैक्ट मैचेस मिल जाएगा अपने क्वेश्चन का, आप इंस्टेंट और एक्यूरेट क्वेश्चन लाखों क्वेश्चन का समाधान निकाल सकते हो, आपको आपके होमवर्क में भी असिस्टेंस या हेल्प मिलेगी. ओके, आई मीन नॉट जस्ट दैट, आप लाइक इट इज़ गोइंग टू बी अ वन स्टॉप सोल्यूशन फॉर यू पीपल, यू पी एंड यू पीपल ऑल टुगेदर. नाउ हाउ टू आस्क अ डाउट, लाइक वी यू वॉन्ट गोना हैव लाइक गेट द हैंड्स ऑन इट, है ना, एंड गेट द हैंग ऑफ इट. बेसिकली करना कुछ नहीं है, बस आस्क अ डाउट पर जब जाना है तो ऐसे करना है अपनी प्रोफाइल, ये जो आपकी प्रोफाइल पिक्चर है ना उसके नीचे अंडरनीथ दैट नॉट सो आधार कार्ड लुकिंग वाला फोटो ऑफ योर्स, यू जस्ट नीड टू सिलेक्ट ऑन आस्क अ डाउट. स्टेप टू में आप फोटो ले लेना अपने डाउट की या गैलरी से चूज कर लेना, उसके बाद जैसे आप उसको सिलेक्ट कर लोगे ना, आपको अच्छे से क्रॉप कर देना है अपने क्वेश्चन को, क्वेश्चनेयर को, क्वेस्ट को बेसिकली, और स्टेप फिफ्थ में एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंडर कैटेगराइज कर देना. स्टेप सिक्स में ऑल यू गॉट डू इज जस्ट हैंग इन देयर एंड यू विल बी प्रोवाइडेड विद टॉप नॉच सॉल्यूशन. ओके, बाय अनअकैडमी. नाउ लाइक दैट्स प्रीटी मच अबाउट इट, लेट्स जस्ट सॉर्ट द एजेंडा फॉर द डे, है ना, लेट्स जस्ट सॉर्ट द बेसिकली POV of the this rendezvous, है ना, why are we here in the first place? We have an agenda, of course we are going to sort quite a few things out in a jiffy, so please hear me out for some time carefully कि आज हम क्या सीखने वाले हैं. राइट, ऑन अ लाइटर नोट, वॉट विल वी लर्न टूडे, आज हम बहुत ही मस्ती की पाठशाला करने वाले हैं जिसमें कि आई विल वॉक यू थ्रू अराउंड द चैप्टर, आउट एंड अबाउट द चैप्टर, अबाउट दी ऑथर, ऑफकोर्स ऑथर के बारे में जैसे हम पढ़ते आ रहे हैं वैसे ही पढ़ेंगे, डिटेल चैप्टर एक्सप्लेनेशन, चैप्टर को डिटेल में यानी कि उसका जो रिमेनिंग सेकेंड पार्ट है ना वी विल जस्ट फिनिश दैट ऑफ, उसके बाद नॉलेज टेस्ट होगा आपका, थोड़ी सी नॉलेज टेस्टिंग तो बनती है एंड वी विल हैव एन ओवरव्यू. ठीक है, वी विल टेक एन ओवरव्यू एज टू वॉट ऑल डिड वी कॉन्कर, वॉट ऑल डिड वी डिसाइफर. ऑलराइटी, चलो तो जो द समिट विद इन है, ये जो हमारे सरदार जी है, ये जो हमारे पाजी है, ये हमारे ऑथर रहे थे स्टोरी के, एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, जो शिखर हमारे अंदर है ना उन्होंने बताया बहुत कुछ. तो हमारे ये जो ऑथर है, कैन एनी वन लाइक ऑफ यू टेल मी द नेम एज टू हु आर ऑथर वॉज,
क्या आप में से कोई नाम बता सकता है ऑथर का? प्लीज बताओ. यू हैव अबाउट 10 seconds टू थिंक अपॉन इट एंड मीनवाइल आई जस्ट रीड एज टू व्हाट ऑल डू यू हैव टू से. ओके, लेट्स जस्ट गेट इनटू मोर इंटरैक्शन. ओके, चलो बताओ जल्दी से मुझे, हु वॉज अ स्टिल द ऑथर ऑफ द समिट विद इन? बताओ जी, वॉट हु इज दिस स्टोरी रिटन बाय? अच्छा, लेट मी गिव यू हिंट. ही हैज बीन अ मेजर. ठीक है, तो वो एक एक्सपेडिशन पे गए थे एंड हिज नेम वॉज इज HPS Ahluwalia. यस, मैंने आपको शॉर्टकट भी बताया था उनको याद करने का. सो हिज नेम प्रोफाउंडली इज HPS Ahluwalia. ओके, प्लीज़ हियर मी आउट, क्योंकि 1 mark का क्वेश्चन यहाँ पे पक्का पक्का आने वाला है बेटा, एंड वी आर नॉट गोना मिस आउट ऑन एनीथिंग. ठीक है, HPS Ahluwalia. ओके, आर वी गुड विद इट? आर वी गुड विद द सेम? बताओ जी. अब ये जो स्टोरी है इसमें द समिट विद इन नाम क्यों रखा है? वाई समिट विद इन? क्योंकि यार द पोइट, द ऑथर मे बी फॉर दैट मैटर, हियर फील्स अ सेंस ऑफ डिलाइटमेंट, है ना. उन्हें एक बहुत ही ज़्यादा खुशी वाली बात आती है कि इंसान को ना अच्छा लगता है जब वो कड़ा परिश्रम करके एक्सट्रीम, लाइक वेन एवर अ मैन और अ वुमन पुट्स इन देयर बेस्ट फुट फॉरवर्ड इन ऑर्डर टू अचीव समथिंग, वॉट काइंड ऑफ यू नो एड्रेनल रश फ्रॉम विद इन किक्स इन. ओके, दिस इज वॉट The author is trying to convey basically here in the story. बहुत अजीब फीलिंग होती है, बहुत अच्छी फीलिंग होती है. इट्स नॉट लाइक अ सेंस ऑफ यू नो ग्राउंडिंग, इट्स यू विल नॉट फाइंड अ सेंस ऑफ कमिटमेंट और लाइक फुल ऑफ एनर्जी और एंथ्यूजियाज्म. नो, दैट इज़ नॉट गोइंग टू हैपन. जब वो दुनिया की सबसे पवित्र चीज़ को अगर आपने अटेन कर लिया, दुनिया के सबसे टफेस्ट एग्जाम को अचीव कर लिया है, सो यू आर लाइक यू विल स्टार्ट टू थिंक, लुक एट थिंग्स इन टू अ पर्स्पेक्टिव, है ना. तो आप जो है बहुत हम्बलिंग हो जाओगे. ट्रू, योर एटीट्यूड विल गेट चेंज. यू एट्रीब्यूट टू वर्ड्स द सोसाइटी इन अ डिफरेंट मैनर. योर अप्रोच यू नो इन टू लुकिंग अ सर्टेन थिंग्स वुड बी डिफरेंट दैन द यूजुअल डेज. ठीक है, तो ये सब चीज़ें वो बताना चाहते हैं कि कितनी खुशी है, बट ऐसी खुशी नहीं है कि जिसको बयां करके ऐसे ये हु कूद सके. ज़िंदगी भर याद रहेगी और बहुत अजीब सी खुशी आती है, वो अलग से सेंस ऑफ कंपैशन, सेंस ऑफ ट्रैंक्विलिटी की फीलिंग है. ठीक है, तो ये जो इट्स अ लॉन्ग वे टू गो, आई कैन अश्योर यू विद दैट, बट ऑल यू नीड टू डू इज जस्ट स्टिक बाय द सेशन ताकि हम अबाउट द चैप्टर में पार्ट 2 को रिज्यूम कर सकें. ओके बच्चा पाड़ी, What do you guys have to say to that? Shall we begin? Shall we start? Yes? चलो ठीक है, कर ही लेते हैं. यहाँ से स्टार्ट करते हैं. अब हम HPS Ahluwalia कहते हैं. अबाउट दी चैप्टर में आप देखना ध्यान से. लुकिंग बैक आई फाइंड दैट आई हैव नॉट येट फुली एक्सप्लेन्ड वाई आई क्लाइम्ड एवरेस्ट. जब उन्होंने पार्ट 1 में ये सब चीज़ें बताई ना, लेट मी गिव यू अ यू नो क्विक रीकैप. उनसे पूछा गया कि आपको कैसा लगा, तो उन्होंने बताया यार बहुत बड़ी जर्नी थी, मैंने सोचा यार आई लाइक कॉम्बैटेड इट ट्वाइस नॉट जस्ट वंस. तो जब मैंने कर लिया ना, मुझे लगा कि यार जिंदगी भर मैं ना इतना खुश होऊंगा. पर जैसे मैं उस टॉप पे, उस समिट पे पहुंचा ना, बहुत शांत था मैं, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा हू एक्साइटमेंट हलबलू नहीं हो गया था. एवरीथिंग वाज काम एंड cool, I was keeping my cool for way too long, I was making peace within with myself. तो वो बोलता है कि जो मैंने अभी पार्ट 1 में सब एक्सप्लेन करा ना, अजीब सी हलचल है वो बहुत ज़्यादा. मुझे लगता है मैंने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करा है कि मैंने एवरेस्ट क्यों क्लाइम करा था. Why माउंट एवरेस्ट? ठीक है, Why माउंट द फ्रिकिंग एवरेस्ट? Why? इसके बारे में आप वो बताएंगे. इट इज़ लाइक आंसरिंग अ क्वेश्चन, Why यू ब्रीथ? ठीक है, वो बोलते हैं जब मुझसे कोई सवाल पूछता है ना, वाई डिड यू क्लाइंब एवरेस्ट, है ना. एवरेस्ट का तीखा लाल नहीं है ये, माउंट एवरेस्ट है ऑल माइटी. ठीक है, तो यहाँ पे वो बोल रहे हैं यार इस क्वेश्चन को जब मुझसे कोई पूछता है ना, मुझे इमीडिएटली एक थॉट आता है. इट्स लाइक आंसरिंग, मैं एक क्वेश्चन को आंसर कर रहा हूँ जिसमें पूछा गया तुम सांस क्यों लेते हो. बताओ जी, ज़रूरी है भाई, माउंटेन क्यों चढ़ते हो? ज़रूरी था मेरी लाइफ के लिए, मेरी लाइफ का फंडा था वो, अल्टीमेट अल्टीरियर सर्वाइवल इंस्टिंक्ट था वो मेरा बेसिकली. Why do you help your neighbor? तुम अपने पड़ोसियों की मदद क्यों करते हो? It's much like that. तो वो इन सब क्वेश्चन से रिलेट कर रहे हैं कि तुम अपने पड़ोसी की हेल्प क्यों करते हो.
to show, like, we have a sense of humility within ourselves. We want to, you know, show our hospitality, and because why not, hai na? Helping is always good. Why do you want to do good acts? तुम्हें अच्छे कर्म क्यों करने हैं? सदकर्म क्यों करना चाहते हो? ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन को कोलेट कर रहे हैं, रिलेट कर रहे हैं. वो कह रहे हैं कि यार मैं पीछे देख रहा हूँ ना पार्ट वन में जितना मैंने लिखा है, मुझे लगता है मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करा है एज टू लाइक मैंने माउंट एवरेस्ट क्यों क्लाइम करा था. बट मैं कुछ ऐसी तरीके से आंसर कर रहा हूँ जैसे कि मुझसे मानो पूछा गया हो तुम सांस क्यों लेते हो, तुम पड़ोसी की मदद क्यों करते हो, तुम अच्छा काम करते क्यों हो. ठीक है, तो बोलते हैं इसका ना कोई ऐसा आंसर नहीं है जो कि लेजिबल हो. एक मतलब लाइक एवरीथिंग डजंट हैव टू मेक सेंस टू द क्वेश्चन दैट यू आर जस्ट आस्किंग मी, दैट द वर्ल्ड इज यू नो कीन टू नो अबाउट मी, टू लर्न अबाउट मी. तो बोलते हैं देयर इज नो फाइनल आंसर पॉसिबल, मतलब असंभव आंसर्स होंगे इसके. एक मैं जैसे बोलूँ ना इंटरव्यू आंसर नहीं दे सकता हूँ कि मुझसे कोई पूछने गया है मैंने एक आंसर दे दिया और मेरे नंबर पक्के. मैंने तो जो करना था वो कर दिया, मुझे उसके बेसिस पे कोई नंबर नहीं मिल रहे हैं. ठीक है, माय वन आंसर इज नॉट गोना चेंज माय लाइफ, माय पास्ट, माय हिस्ट्री. व्हाट एवर आई हैव अचीव्ड कांट बी अर्न्ड बाय एनीवन बाय लिसनिंग टू माय आंसर. आई मे चेंज अ लॉट ऑफ y'all's perspective, of course. मतलब मैं बहुत लोगों के पर्स्पेक्टिव को चेंज कर सकता हूँ, बट सच में इसका कोई एक आंसर नहीं है यार, कोई संभवता नहीं है, कोई संभावना नहीं है एक आंसर देने की. एंड देन देर इज द फैक्ट दैट एवरेस्ट इज नॉट जस्ट अ फिजिकल क्लाइंब. वो बोलते हैं यार फैक्ट ये है कि माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करना सिर्फ और सिर्फ एक शारीरिक क्षमता नहीं है, एक फिजिकल क्लाइम नहीं है. इसमें आपकी मेंटल एनर्जी, आपकी सोशल, इकोनॉमिक, पूरी तरीके की, हर तरीके की एनर्जी लग जाती है. लाइक अ लॉट ऑफ लाइक जिलियंस और इयंस ऑफ फैक्टर्स कम इनटू प्ले व्हेन इट कम्स टू क्लाइंबिंग अ माउंट एवरेस्ट. ओके, नाउ व्हाट हैपेंस इज द मैन हु हैज बीन टू द माउंटेन टॉप बिकम्स कॉन्शियस इन अ स्पेशल मैनर ऑफ हिज ओन स्मॉलनेस इन दिस लार्ज यूनिवर्स. देखो, अब देखो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही प्यारी सी बात है जो हमारे एच पी एस आलू वाला कहते हैं यहाँ पे. द मैन, एक ऐसा पुरुष जिसने माउंटेन के टॉप पर चढ़ाई करी है, जो वहाँ गया हुआ है, बिकम्स कॉन्शियस. वो ना अपने आप में बहुत ज़्यादा सचेत हो जाता है, अलर्ट हो जाता है, अपने आप में कॉन्शियस हो जाता है. यू नो वट कॉन्शियस मीन्स, है ना, इन अ स्पेशल मैनर. लेकिन वो ऐसा घबराया हुआ कॉन्शियस नहीं हो जाता, वो एक अलग तरीके से अलग वाला कॉन्शियस हो जाता है कि ऑफ हिज ओन, लुकिंग एट हिज ओन स्मॉलनेस, की क्या है हम, हाउ मच ऑफ अ वर्थ वी होल्ड इन दिस यू नो ऑलमाइटी वर्ल्ड, इन दिस मदर अर्थ. हमारी जो लाइफ है वो मिन्यूस्कल के हिसाब से इतनी छोटी है, इतने पॉइंट साइज एलिमेंट लगते हैं, एटम लगते हैं, बट डू वी होल्ड एनी सर्टेन वैल्यू इवन. तो मैं अपनी स्मॉलनेस को देख के बहुत कॉन्शियस हो जाता हूँ इतने बड़े यूनिवर्स में, लाइक वेर इन zillions of creatures survive upon, है ना. तो इतने सारे creatures हैं, उनको देख के तो मैं बहुत ज़्यादा conscious हो जाता हूँ. Do you also feel the same बेटा, जब भी आप ये सब चीज़ें देखते हो, do you also feel a sense of smallness? अगर आपने कोई बहुत बड़ा काम अचीव कर लिया nature के towards, if you have been, any one of you have been an environmentalist, आपको कभी ही नहीं लगता अच्छा काम करके मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा यार, दुनिया तो बहुत बड़े बड़े काम कर देती है, इतना बड़ा बड़ा डोनेशन कर देती है, इतने लोगों की हेल्प कर देती है. वी आर नो वन लाइक टू जज आर ओन डूइंग्स, वेदर इट बी अ यू नो अ रॉन्ग डूइंग और अ राइट डूइंग, हु आर वी टू डिसाइड, है ना. लेट अलोन विद देयर कर्मास, ऑल राइट. तो ये दिस इज़ वॉट आर पोइट इज बेसिकली, दिस इज़ वॉट आर ऑथर इज बेसिकली ट्राइंग टू कन्वे. ऑल राइट री, आर वी गुड, आर वी कूल, बताओ बच्चा पाड़ी, क्लियर है? ठीक है, सॉर्टेड. सो एक सेंस ऑफ कंपैशन, और उन्हें बहुत छोटा लगने लग जाता है कि यार मैंने तो कोई काम ही नहीं करा है, व्हाट डू आई डू इवन, व्हाट डू आई से टू द वर्ल्ड इवन, कि मैंने क्या कर दिखाया, मैं, मेरा तो वजूद ही नहीं है कोई. हाँ, एग्जिस्टेंस पे एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस होने लग जाता है, एग्जिस्टेंस पे क्वेश्चन मार्क आने लग जाता है कि हमने तो अभी तक कुछ अचीव ही नहीं करा इस बड़े से यूनिवर्स में. बहुत ज़्यादा अलग सेंस ऑफ कंपैशन है, अलग सेंस ऑफ फीलिंग है ना.
तो बोलते हैं यार कि हाउ पनी और हाउ पावरफुल वी आर नो मैटर वॉट, है ना, इन दिस इनफाइनाइट ओशन ऑफ मैजिकल डस्ट और इनफाइनाइट ओशन ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन एंड मैनी अदर इयंस ऑफ एलिमेंट्स लाइक सच, वी क्लियरली शुड हैव बिन क्लूलेस अबाउट आर ओन एग्जिस्टेंस. तो ऐसी वाली फीलिंग आ रही है, देखो ब्रह्मांड में हमारा क्या वजूद है. ओके, सो लेट जस्ट हियर इट आउट एंड जॉट डाउन आर आइडियाज़. ठीक है, अब इसको अच्छे से हम मार्कअप कर लेते हैं कि एक सेंस ऑफ स्मॉलनेस आती है हमारे ऑथर साहब को. ठीक है, अ सेंस ऑफ स्मॉलनेस इन दिस लार्ज यूनिवर्स, यूनिवर्स हैज बीन फेल्ट. ओके, बाय HPS आलूवालिया. गॉट इट? ठीक है, चलो आगे चलते हैं. ऑन दैट नोट अबाउट द चैप्टर में ही, द फिजिकल कॉन्क्वेस्ट, जो शारीरिक हमने किसी को कॉन्क्वर करा, किसी को पराजय करा, तो ये फिजिकल शारीरिक पराजय जो है ऑफ अ माउंटेन इज ओनली वन पार्ट ऑफ फॉलोड बाय अ सेंस ऑफ फुलफिलमेंट. ये एक बहुत ही छोटा सा पार्ट है जिसमें मुझे कैसे लगे कि एक पूर्ति हो गई है किसी लक्ष्य की, किसी गोल की, अल्टीमेट गोल की. तो बस वो थोड़े टाइम का ही रहता है. दैट इज़ वेरी ट्रांजैक्शनल एंड दैट इज़ वेरी एफेमरल. लाइक द फीलिंग कीप्स ऑन चेंजिंग, द कॉन्स्टेंट फीलिंग ऑफ फुलफिलमेंट कीप्स ऑन चेंजिंग बेसिकली. तो कॉन्क्वेस्ट क्या होता है? बेसिकली पूर्ति, बेसिकली पराजय करना. ठीक है, तो माउंटेन को जो हमने शारीरिक रूप से मात दे के पराजित करा है, उसमें सेंस ऑफ फुलफिलमेंट आती है. देर इज द सैटिस्फैक्शन ऑफ अ डीप अर्ज टू राइज अबव वन सराउंडिंग. एक ऐसा लगता है कि एक संतुष्टि वाली भावना है जिसमें एक डीप अर्ज है, एक आस है, एक चाह है, एक गहरी चाह है कि हम जो हमारा जो नेचर का जितना भी बड़ा सराउंडिंग है उस सबको मात देते हुए सबसे टॉप पे पहुंचे. ठीक है, तो राइज यानी कि आगे बढ़ते रहना. तभी बोलते हैं जब कोई कोई सक्सेस को अचीव करता है ना बेटा, देयर इज अ न्यू थॉट, न्यू कॉम्प्लीमेंट एंड न्यू अप्रिसिएशन दैट यू कुड जस्ट गिव इन टू दैट पर्सन, दैट यू कुड जस्ट गिव इट पास ऑन टू दैट वन पर्सन, विच इज जस्ट सिंपली से ऑन वर्ड्स एंड अपवर्ड्स, यानी कि और आगे और ऊपर जाओ और आगे जाओ. ठीक है, ऑन वर्ड्स एंड अपवर्ड्स इज द बेस्ट कॉम्प्लीमेंट दैट यू कुड जस्ट गिव टू योर यू नो वेल विशर्स एंड हु यू विश वेल फॉर बेसिकली. ठीक है, ऑनवर्ड्स एंड अपवर्ड्स यानी कि और आगे और ऊपर. ठीक है, तो यहाँ पे यही बोला गया है. चलो जी आगे क्या बोला गया? एक सैटिस्फैक्शन वाली फीलिंग आई, एक डीप अर्ज आई. अर्ज क्या होता है बेटा? एक चाह होती है, गहरी चाह. ठीक है, आई होप तो वर्ड इज बीन विजिबल टू यू, इज विजिबल टू यू. ठीक है, इट इज द इटर्नल लव, अंदरूनी प्यार है ये फॉर एडवेंचर मैन. मतलब एक जो एडवेंचरस व्यक्ति हो ना, इट कुड बी अ पर्सन, लाइक इट कुड बी वुमेन बोथ, इट कुड बी लाइक यूज बोथ फॉर मैन एंड वुमेन. ठीक है, तो ये अंदरूनी प्यार है कोई भी एडवेंचरस व्यक्ति हो उसके लिए. द एक्सपीरियंस इज नॉट मेयरली फिजिकल, यानी कि जो मेरा अनुभव था ना वो अल्टीमेट गोल फिजिकल नहीं था, सिर्फ शारीरिक नहीं था, इट्स इमोशनल. अंदर से रूह कांप जाती है, सब कुछ चेंज हो जाता है अंदर से, मेंटल मेटाबॉलिज्म चेंज हो जाता है, इट इज स्पिरिचुअल. ऐसा लगता है आत्मा का परमात्मा से मिलन हो गया है. ठीक है, सम्मेलन हो गया है. सो दैट इज लाइक वॉट की वेन स्पिरिट मीट्स गॉडली पर्सन और वेन अ ह्यूमन मीट्स स्पिरिचुअल एक्सक्यूज मी बॉडी. या सो लाइक द फीलिंग्स वॉज एन एमालगमेशन ऑफ ऑल द थिंग्स दैट कम हैंडी विद इन अ ह्यूमन्स बॉडी. ठीक है, तो सब कुछ हो रहा था बेसिकली. ऑक्सीमरॉन आइडियाज चल रहे थे, ऑक्सीमरॉन फीलिंग्स चल रही थी अंदर ही अंदर. ठीक है जी, तो यहाँ पे जो ये सेंस ऑफ हैप्पीनेस दिख रहा है ना आपको, डिलाइटमेंट दिख रहा है, वो तभी है, ये मिलता है ट्रैंक्विलिटी से मिलके. इट्स एन इमोशन ऑफ कमिटमेंट, फुलफिलमेंट, यू नो सेटिस्फैक्शन, कंटेंटमेंट, बेसिकली इन सबको मिलाकर आता है. फिजिकल, इमोशनल, वल्नरेबल, सारे फैक्टर्स जो है यहाँ पे काम करते हैं आपके, सोशल, सोशियो इकोनॉमिक, एवरी फैक्टर. ठीक है,
चलो अब यहाँ पे यहाँ से आपकी कुछ बातें स्टार्ट होगी. प्लीज हियर मी आउट फॉर सम टाइम केयरफुली. यहाँ पे देखना बेटा, कंसिडर अ टिपिकल क्लाइंब. आप किसी टिपिकल मतलब पहाड़ या चढ़ाई चढ़ने वाले को कंसिडर करना, उसको सुनना एक बार, ठीक है. टूवर्ड्स द समिट ऑन द लास्ट हाइट्स, कि मतलब समिट की तरफ, उसके लास्ट हाइट्स की तरफ क्या क्या होता है, ध्यान से सुनना, ठीक है. कंसिडर करो एक टिपिकल क्लाइंब जिसमें कोई चढ़ाई चढ़ रहा है, समिट की तरफ, शिखर की ओर जा रहा है, अपनी लास्ट हाइट्स पर है. यू आर शेयरिंग अ रोप, मतलब कि सिर्फ खुद को नहीं बचाना है यहाँ पे, एक और एक्सपीरियंस वो बता रहे हैं. आप एक रोप शेयर कर रहे हो, आपके साथ पूरी टीम है, ठीक है. सो यू आर शेयरिंग अ रोप, एक रस्सा को शेयर कर रहे हो विद अनदर क्लाइंब, एक और क्लाइंबर के साथ आप जो है अपनी रोप को, रस्से को शेयर कर रहे हो, ठीक है. तो यहाँ पे लगा दो फुल स्टॉप. चलो जी, यू फॉर्म इन, ठीक है, तुम बहुत ज़्यादा दृढ़ हो. ही कट्स द स्टेप्स इन द हार्ड आइस, वो कभी फट जाता है, मतलब वो फंस जाता है कभी कभी, वो स्टेप्स को काटता है हार्ड तीखी बर्फ से जाके. देन ही बिलेज फॉर्म इन, क्या होता है बेटा, मेक योर सेल्फ फॉर्म, मैंने अपने आप को दृढ़ बना लिया है. लेकिन वो क्या करता है, वो बिलेज यानी कि एक रोप को फिक्स कर देता है. बिलेज मतलब रोप को फिक्स कर देना. एंड यू इंच योर वे अप, उसने रोप को फिक्स कर दिया और तुम अपने एक एक इंच बढ़ा के ऊपर ऊपर जाए जा रहे हो. द क्लाइम इज ग्रिम, क्लाइम बहुत सीरियस चल रहा है. वाई स्ट्रेन एवरी नर्व, वाई स्ट्रेन बेटा एक स्ट्रेन होता है जो कि आप फिजिक्स में आगे जाके पढ़ोगे, बेसिकली वो स्ट्रेस है, स्ट्रेन है, ठीक है. वाई स्ट्रेन एवरी नर्व एज यू टेक एवरी स्टेप, स्ट्रेन आपका बढ़ता जाएगा, ठीक है, जैसे जैसे आप एक एक स्टेप लेते जाओगे. फेमस क्लाइंबर्स हैव लेफ्ट रिकॉर्ड्स ऑफ द हेल्प गिवन बाय अदर्स, जो फेमस क्लाइंबर्स होते हैं ना, उन्होंने अपने रिकॉर्ड्स छोड़े हुए हैं. कभी ध्यान से देखना कि उन्हें किस किस से कैसे कैसे हेल्प मिली है. दे अलोन कैन नॉट अचीव एनी थिंग. सो विदाउट अ परफेक्ट टीम, विदाउट ट्रस्ट वर्दी टीम, यू कैन नॉट जस्ट मेक इट अ सक्सेस बाय प्लेइंग लोन वुल्फ. ओके, तो यहाँ पे क्या क्या बोला हुआ है कि टिपिकल क्लाइंब को देख लो, रस्सा चढ़ा हुआ है. योर लाइफ इज डिपेंडेंट ऑन योर टीममेट्स एंड सो इज देयर्स, ठीक है. हार्ड आइस पे पैर रख दिया है तो आप सब एक दूसरे पे डिपेंडेंट हो ऑल थ्रू एंड थ्रू. ओके, ठीक है, कूल है, क्लियर है. तो यहाँ तक हमें समझ में आ गया है. अब क्या बोल रहे हैं वो, दे हैव ऑल्सो रिकॉर्डेड हाउ दे नीडेड जस्ट दैट हेल्प. बहुत सारे फेमस क्लाइंबर्स हैं, वो बोल के गए हैं, बताते हैं अपनी अचीवमेंट को और दूसरों को एक्नॉलेज करते हैं अपनी टीम को, यार इनके बिना मैं कर ही नहीं पाता, मतलब मुझे वो एक हेल्प चाहिए थी और मुझे मिल गया और आज मैं यहाँ जिंदा हूँ. मैनी आर टाइम्स लाइक पीपल फेस यू नो डर्थ्स ऑफ ऑक्सीजन सिलेंडर्स, उनको नहीं आ रहा होता ऑक्सीजन समझ में, ठीक है. दे फील शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन विद इन देयर बॉडी, सो देयर एंड देन देयर टीममेट्स कम इन टू प्ले एंड दे प्रोवाइड देम विद द बेस्ट ऑफ द फैसिलिटीज और एमिनिटीज दैट्स बीइंग मेड अवेलेबल देयर, दैट्स बीन मेड अवेलेबल देयर, ठीक है, दैट मेक्स अवेलेबल देयर बेसिकली. चलो जी, दैट्स मेड अवेलेबल देयर, येस दैट वुड बी द करेक्ट टेंस टू बी यूज्ड. एल्स दे माइट हैव गिवन अप, मतलब वो बोलते भी हैं, बताते हैं अपने राइट अप्स में, अपने एक्सपीरियंस में, क्या उन्हें बस एक हेल्प चाहिए थी, वरना तो वो हाथ खड़े कर देते, वरना दे कुड हैव गिवन अप ऑन देयर लाइव्स. ओके, ब्रीदिंग इज डिफिकल्ट, सांस लेना बहुत मुश्किल होता है, मतलब अबॉर्ट मिशन हो जाता है पूरा. यू कर्स योर सेल्फ फॉर हैविंग लेट योर सेल्फ इन फॉर दिस, मतलब तुम अपने आप को तिरस्कार कर रहे होते हो, गालियां दे रहे होते हो, तुमने अपने आप को लिटरली सुना रहे होते हो कि वाई डिड यू पुट योर सेल्फ इन दिस सिचुएशन इन द फर्स्ट प्लेस, क्यों, मतलब क्यों किया मैंने अपने साथ ऐसा, मुझे आने ही नहीं चाहिए था, ये तो गंदा सबसे गलत डिसीजन था लाइफ का. यू जस्ट कीप ऑन ब्लेमिंग योर सेल्फ ऑल थ्रू योर लाइफ, ऑल थ्रू आउट दैट सिचुएशन, जब ऑक्सीजन की कमी आ रही हो, सांस नहीं लिया जा रहा. सो लाइक इट्स सो हैपन्स, लाइक इट्स बींग सैड, इट्स बीन सैड बेसिकली, बट दैट वेन अ पर्सन डाइज, लाइक द पर्सन बिकम्स सो रिलेंटलेस, सो वल्नरेबल एंड सो हेल्पलेस दैट ही और शी वॉन्ट्स देयर लाइफ बैक डेडली एंड सो बैडली, है ना. तो वही हो रहा होता है कि अब वो जीने की एक कुछ ना कुछ चाहिए, एक कुछ ना कुछ होप चाहिए, अ रे ऑफ होप मे बी. सो यू वंडर वाई यू एवर अंडरटुक द एसेंट, तो तुम बार बार अपने आप को ऐसे चेतावनी दे रहे होते हो, बोल रहे होते हो कि क्यों मैंने इस क्लाइम को चुना, मतलब क्यों अंडरटुक किया, यानी कि अपने अंडर ले लिया, ये जिम्मा मुझे लेना ही नहीं चाहिए था, ठीक है. देर आर मोमेंट्स वेन यू फील लाइक गोइंग बैक, ऐसा बहुत बार होता है जब वापस जाने का मन होता है, मम्मी की याद आ रही है, पापा की याद आ रही है, घर जाना नहीं, अब नहीं हो पाएगा, अब जीना ही नहीं है बिल्कुल, ठीक है, अब बस वापस जाना है, एक नॉर्मल लाइफ जीनी है.
इट वुड बी श्योर रिलीफ टू गो डाउन. ऐसा लगता है बस नीचे चले जाऊँ अब वापस, एक श्योर रिलीफ होता है, ठीक है, कि एक पूर्ण संभावना, एक शांत रहने की संभावना होती है, श्योर रिलीफ, ठीक है, पूर्ण शांति. ओम शांति ओम वाली शांति नहीं है ये, चिंता मत करना, दूसरी वाली शांति है. इंस्टेड ऑफ आप, मन होता है नीचे चले जाओ बजाय कि ऊपर के, ऊपर जाने का मन ही नहीं होता और ऊपर, क्योंकि ऐसा लगता है यार अभी तो ये कठिनाई शुरू हुई, आगे कितनी होगी, एंड इट सीम्स लाइक नेवर एंडिंग. वॉट डू यू थिंक, लाइक एन अटेनमेंट ऑफ हाइट गेट्स अचीव्ड इन अ डे और टू? नो बेटा, बहुत टाइम लग जाता है, बहुत दिन लग जाते हैं. सो इट जस्ट नॉट हैपन्स इन अ जिफी, इन ओवर नाइट, ठीक है, बट ऑलमोस्ट एट वंस, और एक साथ, मतलब ये सारी भावनाएं जब आती है ना, यू स्नैप आउट ऑफ दैट मूड. तुम्हें ये सब कुछ अपने आप को रोकना होता है इस इमोशनल फीलिंग को आने से भी, कि डोंट इवन थिंक ऑफ इट. सो यू स्नैप आउट, यानी कि तुम स्टॉप, अपने आप को रोकते हो कुछ गलत सोचने से, कि अच्छा सोचो सब ठीक हो जाएगा, ओम शांति. तुम एक चीज़ को पकड़े रखते हो कि एक रे ऑफ होप होनी चाहिए, ठीक है. सो इट्स मोर लाइक दैट, कि ऊपर जा रहे हो, ऊपर जा रहे हो, नीचे आने का बहुत मन होता है, बट सम हाउ यू मैनेज टू कीप विद इट, कीप एट इट, ठीक है. चलो आगे देख लेते हैं. ऑन दैट नोट, यहाँ पे क्या बोला गया, और यहाँ पे बोला गया, देर इज समथिंग इन यू दैट डज नॉट लेट यू गिव अप द स्ट्रगल. तुम्हारे अंदर कुछ तो कुछ होता है, मतलब एक एक पॉइंट होता है दिल के अंदर या मन के अंदर, कुछ एक रश होता है, कुछ एक हॉर्मोन होता है विच नेवर लेट्स यू गिव इन, ओके, गिव अप बेसिकली. तो वो तुम्हें कभी सरेंडर, क्विट, गिव अप करने से हमेशा रोकेगा, कि बस एक होप है, थोड़ा सा और कर ले भाई, तेरी जीत है फिर बहन, थोड़ा सा और कर ले, ठीक है. एंड यू गो ऑन एंड ऑन एंड ऑन. उस जैसे कि बीरबल का आपको वो याद होगा, उसका एक कि वो पूरे भरे स्विमिंग पूल में एक दिए को पकड़ के कैसे वो रात बिता देता. ऑल दो दैट वॉज अ ट्रिक, बट वी कैन जस्ट टेक इट एज अ रेफरेंस, कि एक छोटे से, मतलब लकड़ी का यूज़ करके भी लोग फ्लड से बच सकते हैं. वो एक रे ऑफ होप पकड़ लेते हैं कि शायद हमें कुछ बचा ले, ओके. किसी पेड़ को पकड़ के लैंडस्लाइड से बच जाते हैं कई बारी लोग. सो दैट नेचर इज दैट पर्टिकुलर रे ऑफ होप. यू योर कंपेनियन कीप्स अप विद यू, तुम्हारे जो साथी है, कंपेनियन है, वो तुम्हारे साथ, तुम्हें साथ चलना है. तो मतलब इट्स नॉट जस्ट योर लाइफ विच इज एट स्टेक, है ना, इट्स योर कंपेनियंस टू. तो तुम बहुत सारी लाइफ के जिम्मेदार हो सकते हो, तो तुम्हें चलते रहना है बस. जस्ट अनादर 50 feet, तुम अपने आप को याद दिलाते हो क्या, ऑल इज वेल, है ना, ऑल इज वेल की तरह बोलते रहते हो, आमिर खान की तरह. सिर्फ 50 feet और, एंड देन स्काई इज माई लिमिट, है ना, देर विल बी नो लिमिट मे बी उसके बाद, और 100 मे बी, या तो 50 feet है या 100 है, बस हो गया, बस हो गया, बस हो गया. इट्स लाइक जिम, जिम में होता है ना यार, वर्कआउट करते हैं तो इट्स लाइक सेल्फ है, 2 और 3 और रेप्स ले लो, एक और करके, वी जस्ट कीप पुशिंग आर लिमिट्स. यू आस्क योर सेल्फ, इज देयर नो एंड, तुम अपने आप से भी पूछने लग जाते हो, कोई अंत नहीं है क्या, मतलब कभी ख़त्म नहीं होगा क्या यार, इतने दिन हो गए हम पड़े हुए हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्या इसका कोई अंत नहीं है. यू लुक एट योर कंपेनियन, तुम अपने साथियों को भी देखते हो, एंड ही लुक्स एट यू, और वो तुम्हें देखता है, और तुम एक दूसरे को ऐसे ही लाइफ की होप्स देते हो कि यार कर लेंगे यार, तू तेरे को जीना है ना, मैं तेरे को जीने दूंगा, और मैं खुद को भी ये सपोर्ट करूँगा. सो यू ऑलवेज कीप अप विद वन अनादर, ऑब्वियसली यू सपोर्ट इन लाइक इन ईच अदर्स गुड डीज और बैड डीज. उस टाइम पे तुम्हें बहुत ही इम्पल्सिव होके डिसीजन नहीं लेना है, बट यू डोंट हैव मच टाइम टू थिंक अबाउट इट. तुम एक हाइट पर हो जहाँ पे एक सेकेंड जो है इतना इम्पॉर्टेंट है, जो तुम्हें कहीं पे भी, लाइक आइदर इट कैन जस्ट ड्राउन योर बोट और इट कैन रॉक योर बोट, ओके. सो वी हैव लाइक, बट वी कैन नॉट, यू कैन नॉट सेल ऑन बोथ दी बोट्स ऑल टुगेदर. सो बी पीपल हैव टू बी माइंडफुल इनफ. तो तुम अपने आप से पूछते हो, तुम अपने साथियों को देखते हो, फिर वो तुम्हें देखता है. यू ड्रॉ इंस्पिरेशन फ्रॉम ईच अदर, तुम एक दूसरे से प्रेरित होते हो, ये जी रहा है ना, मैं इसको देख के करूँगा, मैं इसको देख के करूँगी, ठीक है. एंड देन विदाउट फर्स्ट बीइंग अवेयर ऑफ इट, तुम्हारे इतना कोई कम्युनिकेशन नहीं चल रहा आपस में, इतनी बातें, पर एक बार, मतलब बिना अवेयर हुए, यू आर एट द समिट, मतलब तुम्हें खुद भी नहीं पता चलेगा, देयर यू आर, देयर यू गो. मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आपको दिख रहा है कि बस वहाँ जाना है, वहाँ जाना है. इट्स लाइक दिस हाइट, ओके. You cannot see, you don't have any idea, you are absolutely clueless as to where all are you going, where, what the day holds or what the night holds for you, ठीक है.
हाइट जो है ऐसी जाती है पीक. सो यू आर देयर लिफ्टिंग अप योर सेल्फ एंड योर कंपेनियंस ऑल टुगेदर, एंड व्हाइल यू रीच योर, यू रियलाइज हू वी हैव रीच, वी हैव मेड इट, वी गॉट दिस, ओके, वी आर एट द टॉप ऑफ द वर्ल्ड ऑलरेडी. तो यानी कि तुम शिखर पे हो गए उस टाइम तक, तुम्हें पता भी नहीं होगा कब आ गया शिखर. लुकिंग राउंड फ्रॉम द समिट यू टेल योर सेल्फ, तुम पूरे शिखर को ऐसे ऐसे गोल गोल घूम घूम के देख रहे हो. आई एम जस्ट इमेजिनिंग, यू कैन नो, लाइक यू कैन जस्ट ओनली इमेजिन वॉट काइंड ऑफ इनट्रांजिटिव फीलिंग हैड इट बीन या इट वुड हैव बीन. तो यहाँ पे जब वो शिखर को गोल गोल घूम के देख रहा है, यू टेल योर सेल्फ, तुम अपने आप को एक बात बताते हो दैट इट वॉज वर्थ वाइल. ये सब कुछ मतलब जो किया ना, इतनी मेहनत करी, इट पेज ऑफ, इट पेड ऑफ लिटरली एंड फिगरेटिवली बोथ. मतलब मज़ा ही आ गया यार, उसकी कीमत ही वो लायक था इतना अचीव करने का, वर्थ वाइल था. ठीक है, नाउ अदर सिल्वरी पर्क्स अपियर, कुछ और सॉरी अदर सिल्वरी पीक्स अपियर, कुछ और पीक्स भी दिखाई देती हैं थ्रू द क्लाउड्स, बादलों से. इफ़ यू आर लकी द सन मे बी ऑन देम, अगर तुम लकी हुए तो उस पीक पे सन भी तुम्हें दिखाई देगा. ऐसे लगेगा सन इज सो क्लोजर टू यू, ऐसे लगता है यू कैन जस्ट टच द सन, और पास की जो सिल्वरी पीक्स है ना उसमें बादल जमीन पर आ गए हैं और सब कुछ, लाइक एवरीथिंग सीम्स एक्सेसिबल, सुपर एक्सेसिबल रादर. ठीक है, तो ऐसी फीलिंग आ रही है, लाइक इट्स इट मस्ट हैव बीन अ सरियल मोमेंट फॉर एनी वन हु क्लाइम्स द माउंटेन्स. डोंट यू थिंक सो? डोंट यू गाइस फील द सेम एज आई डू? Of course, we all do this, we all feel for them. Now, there is something in you that does not let you give up. Ye ho gaya, theek hai, aisa lagta hai, sun bhi upar aa gaya. Dekho, this is how beautiful the nature looks, dude. Matlab, kitna sundar lag raha hai, badal niche lag rahe hai, aise, you can just touch them, you can just play with them. और दूसरे सिल्वरी पीक्स पे, सिल्वर सिल्वर क्या होता है, इट कुड बी स्नो, इट कुड बी कैमो कैमोफ्लाज्ड विद माउंटेन्स, और उस पे सन भी ऐसे लगता है कि एक्सेसिबल है, टच कर सकते हैं, और सब कुछ ज़मीन पर आ गया, इट फील्स लाइक दैट. काफ़ी ब्लरी नेचर दिख रहा है लेकिन, है ना. अब आगे बोला गया है, द सराउंडिंग पीक्स लुक लाइक अ ज्वेल्ड नेकलेस. वो पूरा जो नेचर है ना, ऐसे लगता है कि मोतिया जड़े हुए हैं उसमें, ज्वेल अप किए गए हैं. ठीक है, अराउंड द नेक ऑफ योर समिट, समिट उस शिखर के चारों ओर मोती जड़े गए हैं उसके गले पे. बिलो यू सी वास्ट वैलीज, बहुत सारी बड़ी बड़ी चौड़ी चौड़ी घाटियाँ दिखती है उसके नीचे, स्लोपिंग इन टू द डिस्टेंस, ऐसे ऐसे करके जा रही हैं दूर दूर. इट इज़ एन इनोबलिंग, इनोबलिंग क्या होता है, ग्लोरिफाइंग, ऐसे एकदम प्रकाशित करने वाला, एनरिचिंग, काफ़ी तुम्हें रिच बना देता है वो, रिच आर्ट हार्ट ऑब्वियसली, एक्सपीरियंस टू जस्ट लुक डाउन फ्रॉम द समिट ऑफ अ माउंटेन. यानी कि ये जो है बेटा, इनोबलिंग और एनरिचिंग एक्सपीरियंस है कि सिर्फ नीचे देखना समिट से माउंटेन के, मतलब बहुत अलग. इतना ऊपर से नीचे जाते वक्त हमें कुछ नहीं दिख रहा था कि बादल हमें छू रहे हैं, हम उन्हें फील कर रहे हैं, कुछ भी नहीं, नथिंग, नन ऑफ दैट सॉर्ट. बट एज वी गो अप, एज वी रीच द टॉप, इट्स समथिंग डिफरेंट, है ना, ट्रांजिशनल. यू बाउ डाउन, तुम नीचे झुकते हो ऐसे, तुम नमन कर रहे हो. ठीक है, योर पेइंग ग्रीटिंग्स एंड मेक योर ओबीजेंस टू विच एवर गॉड यू वर्शिप. तुम बोलते हो ना जैसे ओम नमः शिवाय, ओम शांति, विच एवर गॉड यू फॉलो और यू स्टैंड और यू अबाइड टू, तुम उनको ओबे कर रहे हो. सो मेक योर ओबीजेंस होता है बेसिकली, शो योर ओबीडियंस और सबमिशन कि थैंक यू सो मच फॉर इनेबलिंग मी टू डू दैट. ओके, तो तुम जिस भी गॉड को वर्शिप करते हो उसको तुम एक रिस्पेक्ट देते हो, तुम थैंक यू बोलते हो, बहुत ज़्यादा नमन करते हो. उसके बाद आई लेफ्ट ऑन एवरेस्ट अ पिक्चर ऑफ गुरु नानक, मैं गुरु नानक जी की एक पिक्चर रख कर आया था एवरेस्ट पे. रावत लेफ्ट अ पिक्चर ऑफ गॉडेस दुर्गा, और रावत एज ही वॉज अ हिंदू तो वो गॉडेस दुर्गा की पूजा रख कर, वो एक पिक्चर रख कर आए थे, तो हम भगवान जी की पिक्चर भी लेकर चले थे. सो थॉटफुल ऑफ दीज पीपल, है ना, तो हमने ये एक्सपीरियंस किया था. सो दैट वॉज it for the chapter, that was the story time summit within. Ladies and gentlemen, people, dear learners, students, aapka jo chapter hai bahut mazedar tha, jisme apne favorite god ko bhi homage pay kara hai, and they did it, okay, but there is more to it. Of course yahan pe bola gaya Foodhor ji left a relic of the Buddha, aur kya kya kiya inhone bhagwan ji ke sath. Foodhor ji ek naam tha,
उन्होंने बुद्धा, क्योंकि वो ही वॉज अ बुद्धिस्ट, सो उन्होंने एक रेलिक, एक ऑब्जेक्ट रखा, एक मूर्ति रखकर आए थे, एक श्राइन रखकर आए थे, वो बेसिकली बुद्धा की. एडमंड हिलरी, एक एडमंड हिलरी थे, हैड बेरीड अ क्रॉस अंडर अ साइन, ये बोला गया है, अ हीप ऑफ रॉक्स एंड स्टोन्स, ये होता है, सॉरी साइन नहीं है, ये काइन है. तो उन्होंने क्रॉस, क्रॉस क्या होता है बेटा, क्रिश्चियन का सिंबल होता है, यू मस्ट बी वेल अवेयर ऑफ इट. तो ऐसा क्रॉस जो है वो रख कर आए थे. तो फूदोरजी जो है उन्होंने बुद्धा की मूर्ति रखी, एडमंड हिलरी ने जो है जला दिया था, क्रॉस जला दिया था एक पत्थर, और पत्थर को रगड़ के उनके अंदर इन द स्नो, स्नो में जाके क्रॉस को जला दिया बेसिकली. मे बी उनको अच्छा लगे अपने गॉडेस को या गॉड को होमेज पे करके इस तरीके से. दीज आर नॉट सिम्बल्स ऑफ कॉन्क्वेस्ट बट ऑफ रेवरेंस. वो ये बोलते हैं कि ये हमने एक जीत की के मुकाम को हम वहाँ डालकर नहीं आए हैं कि हमने जो है एक मूर्ति लगा दी एंड वी डिड इट, ये हम जीत गए. हम एक श्रद्धांजलि देने आए थे, हम एक रिस्पेक्ट पे करने आए थे. ओके, सो इट वॉज इन डीड अ फीलिंग ऑफ रिस्पेक्ट. हम एक रिस्पेक्ट पे करने के लिए आए थे कि इट वॉज वेरी मच ऑडली ऑफ अस टू डू दैट, बट विदाउट यू we wouldn't be able to achieve this much of height and now we wouldn't be in the on the top of the world right now. to wo apne god ko respect pay karne aaye the, ek higher power ko, hamari body se jo higher powers hain, humse jo upar hai, sabse upar hai is brahmand se upar, unko ek tribute dene aaye the. the experience of having climbed to the summit changes you completely. wo ek aisa anubhav hota hai ki summit tak pahunch paaye wo tumhe pure tarike se badal kar rakh dega. theek hai, देर इज अनदर समिट. ऐसा नहीं है समिट पर समिट है, बहुत सारे पहाड़ है, शिखर बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं है कि एक ही चोटी जाती है बस, बहुत सारे शिखर हैं. तो मुझे बदल के रख दिया ट्रूली इस एक्सपीरियंस ने कम्प्लीटली. एक और समिट है, इट इज़ विद इन योर सेल्फ. अब एक और जो दूसरा समिट है ना, वो तुम्हारे अंदर होता है, तुम्हारे अंदर की चढ़ाई कितनी है, इट इज़ इन योर ओन माइंड, तुम्हारे दिमाग का शिखर है वो. ईच मैन कैरीज विद इन हिमसेल्फ हिज ओन माउंटेन पीक. हमारा हर आदमी, हर मनुष्य, हर पर्सन, बीट अ वुमन बीट अ मैन, एक अपने साथ एक बोझा लेके घूमता है अपने खुद के पहाड़ के शिखर का, कि हमने आज ये अचीव कर लिया, कल हमें उस पहाड़ पे जाना है, परसों में उस पहाड़ पे जाना है. एंड दैट शिखर, दैट समिट कीप्स ऑन मूविंग, कीप्स ऑन एक्सेलरेटिंग, कीप्स ऑन एक्सेलरेटिंग और एस्केलेटिंग ऑल एट द सेम टाइम. ओके, रेलिक का मतलब होता है एक ऐसा ऑब्जेक्ट या ट्रेडिशन जो पास से लिया गया है, वो आज भी सर्वाइव करता है. ठीक है, तो उन्होंने एक ऐसा रेलिक लिया था. रेवरेंस होता है एक ग्रेट फीलिंग, रिस्पेक्ट की शो करना. ठीक है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा वाली फीलिंग आ गई है, यहाँ पे झंडे गाड़ दिए गए हैं. ओके, द फ्लैग हैज बिन होइस्टेड. नाउ वी आर नॉट डन येट ऑफकोर्स, यहाँ पे वो भी बोला गया, देखो, ही मस्ट क्लाइंब इट टू रीच टू अ फुलर नॉलेज ऑफ हिमसेल्फ, यानी कि माउंटेन. अब ये एक ब्रेन, हमारे दिमाग के बारे में बताया गया है कि हमें दिमाग की कैसे चढ़ाई करनी होती है. हमें अपने दिमाग में जब तक संतुष्टि ना हो ना, तब तक कर्म करते रहना चाहिए, तब तक चलते रहना चाहिए और एक हाइट से दूसरे हाइट तक तांगते रहना चाहिए. विच शुड यू नो एज मच एज सीम और साउंड टैक्सिंग, बट वी शुड नेवर स्टॉप बिकॉज ऑफ द ग्रेटफुलनेस दैट द लाइफ हैज गिवन टू अस. वी आर प्रोफाउंडली साउंड इनफ, we are physically, mentally, socially abled enough, so that therefore we must make the best use of it. theek hai, make it to the fullest maybe. to fuller knowledge, apni puri har cheez laga deni chahiye, jo bhi aapko lage aapki life mein missing, aapko ye seekhna hai, aapko swimming seekhna hai, aapko driving seekhna hai, aapko padhai mein top karna hai, just do it whatever you want because until it's never too late. hai na, apne dimag ki fullest chadhai chadh lo taki baad mein kabhi regret na hona, yaar ye nahi kar paya, wo nahi kar paya. it is fearful of course, बहुत डरावना लगता है एंड अनस्केलेबल, जिसको नापा भी नहीं जा सकता ऐसा लगता है. इट कैन नॉट बी क्लाइंब्ड, आप ऐसे 1 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर की चढ़ाई नहीं चढ़ सकते हो. इट कैन नॉट बी क्लाइंब्ड बाय एनीवन एल्स, कोई और नहीं चढ़ेगा आपके दिमाग की चढ़ाई, आपको खुद ही चढ़ना है. यू योर सेल्फ हैव टू डू इट, खुद से सब कुछ. ठीक है, टू ईच इज ओन एंड ऑल बाय योर सेल्फ, ऑल बाय वन सेल्फ. द फिजिकल एक्ट ऑफ क्लाइंबिंग टू द समिट ऑफ अ माउंटेन आउटसाइड इज अकिन, अकेन यानी कि सिमिलर टू द एक्ट ऑफ क्लाइंबिंग द माउंटेन विद इन. ये जो शारीरिक एक्ट था माउंटेन को क्लाइंब करना, उसके शिखर तक पहुंचना, वो बिल्कुल सामान्य है, सिमिलर है अपने दिमाग की चढ़ाई चढ़ने के. द इफेक्ट्स ऑफ बोथ द क्लाइंब्स आर द सेम, दोनों के प्रभाव सेम है.
वेदर द माउंटेन यू क्लाइंब इज फिजिकल, या तो आप फिजिकली माउंटेन को क्लाइंब कर लो, या इमोशनली कर लो, या स्पिरिचुअली कर लो, द क्लाइंब विल सर्टेनली चेंज यू. तुम पूरे तरीके से बदलोगे ही बदलोगे, ये निश्चित है, ये दैट इज कन्फर्म्ड. ओके, सो दिस इज वॉट द समिट इज दैट द ऑथर HPS Ahluwalia इज रेफरिंग टू. ओके, हियर इज हाउ द चैप्टर गेट्स ऑलमोस्ट कंप्लीटेड. यहाँ पे ये भी बोला गया, इट टीचेस यू मच अबाउट द वर्ल्ड एंड अबाउट योरसेल्फ. तुम्हें संसार के बारे में, खुद के बारे में सबसे ज्यादा पता चलेगा. खुद को जानते हो अभी तक अच्छे से? नहीं जानते हो, आई एम प्रीटी श्योर. अभी तो एज ही क्या है तुम्हारी. सो जस्ट यू गेट टू नो योरसेल्फ ऑल द मोर. आई वेंचर टू थिंक, मैं बिल्कुल इस वेंचर पे मतलब आई अग्री, मैं सोचता हूँ कि दैट माई एक्सपीरियंस एज एन एवरेस्टर हैज़ प्रोवाइडेड मी विद द इंस्पिरेशन टू फेस लाइफ्स ओडियल्स रेजोल्यूटली. मुझे लगता है कि लाइफ के जो बुरे, जो बुरी चीज़ें होती हैं ना, पेनफुल इंसिडेंसेस, पेनफुल एक्सपीरियंसेस, उनके साथ मुझे डील करना आ गया है. डिटर्मिनेशन, साहस आ गया है मुझे उनके साथ डील करने के लिए. सो दिस थिंग, दिस एक्सपीरियंस ऑफ माइन हैज़ चेंज टोटली फ्रॉम विद इन. क्लाइंबिंग द माउंटेन वॉज अ वर्थवाइल एक्सपीरियंस. मतलब यार, पैसा वसूल एक्सपीरियंस था, जिंदगी का पैसा वसूल हो गया, जिंदगी का दिमाग वसूल हो गया. द कॉन्क्वेस्ट ऑफ द इटर्नल समिट इज इक्वली वर्थवाइल. अंदर अंदरूनी समिट को भी अगर आप तान के चल दिए ना, तो वो इक्वली मतलब वर्थवाइल होगा, इट विल पे ऑफ. द इंटरनल समिट्स आर परहैप्स हायर देन एवरेस्ट. यानी कि वो बोले अंदरूनी शिखर को अगर आपने पार कर लिया ना, वो एवरेस्ट से भी ऊंचा है. राइट, सो वी विल कॉम्बैट एवरीथिंग विद अटर लाइक श्योर रेजिलियंस एंड परसिवियरेंस, एंड वी शैल कम आउट ऑफ एनी सिचुएशन विद फ्लाइंग कलर्स. ओके, चलो दैट्स हाउ दिस चैप्टर गेट्स कंप्लीटेड. अब मैं आपको बता देती हूँ कुछ तड़कती भड़कती सी बातें. ओके बेटा, चलो डिस्कस कर लेते हैं. चलो 5th of September यानी कि टीचर्स डे को यहाँ पे डेट चेंज कर लेना. 5th of September, दैट इज़ ऑन टीचर्स डे. दिस इज गोइंग टू बी अ वेरी ऑस्पिशियस ओकेजन फॉर ऑल ऑफ यू ऑल. तो आप लोग स्कॉलरशिप जीत सकते हो, 1 crore तक की अमाउंट है. 30 questions, 45 minutes में एक टेस्ट होगा आपका, हिंदी इंग्लिश दोनों में टेस्ट होगा. फ्री लाइव एंड्रॉयड टेस्ट है, सो वाई नॉट मेक इट टू द फुलेस्ट. 6th, 7th, 8th क्लास के लिए है. अब अन अकेडमी प्लस सब्सक्रिप्शन के फीचर्स के लिए बता देती हूँ. अच्छा, टेस्ट के बारे में, स्पीकिंग ऑफ द टेस्ट, अपने आपको एनरोल कर लेना. फॉर्म जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, सो जस्ट गेट डन विद इट इन अ जिफी. ओके, नाउ अन अकेडमी प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल रहा है जिसमें आप घर बैठे बैठे सारी चीज़ को एक्सेस कर पा रहे हो. लाइव क्लासेस को, अनलिमिटेड कोर्सेज को अवेल कर पा रहे हो. टॉप एजुकेटर्स जो एक ही प्लेटफॉर्म पर है. रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन हो रहा है. एग्जॉस्टिव कवरेज से छुटकारा मिल रहा है. मेंटोरशिप और गाइडेंस से लेके स्टडी मटेरियल PDF फॉर्म में मिल रहा है. प्रैक्टिस टेस्ट मिल रहे हैं. लाइव टेस्ट सीरीज मिल रही है. बैच कोर्सेज में आपको डिवाइड किया जा रहा है. सो एवरीथिंग इज टेकन केयर ऑफ बाय योर एजुकेटर्स. बट ऑल यू नीड टू डू इज जस्ट गेट योरसेल्फ रजिस्टर्ड फॉर प्लस सब्सक्रिप्शन. ठीक है, इसमें आपके डेली प्रैक्टिस टेस्ट, वीकली मॉक टेस्ट सीरीज, लाइव क्विजेज, डेली MCQ, सब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज, सब कुछ कवर्ड अप होगा बेटा. अन अकेडमी प्लस सब्सक्रिप्शन के जो चार्जेस हैं ना 6th to 8th वाली कक्षा के क्लासेस के, वो कुछ इस तरीके से हैं. 6 months के लिए अगर आप जाते हो, सो इट्स अवेलेबल एट अ वेरी नॉमिनल प्राइस. 1667 पर मंथ पे आपको दिया जा रहा है. 6 months से यू कैन जस्ट गो फॉर एन अपग्रेड, और 12 months एंड देन 15, 18, 24 months तक आप जा सकते हो. Nidhi01 कोड लगा के आप बहुत ही बढ़िया सा जो है प्राइस पे सब कुछ अवेल कर सकते हो. Nidhi01 पे आपको फ्लैट 10% ऑफ मिल रहा है. नाउ अनअकैडमी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन उन बच्चों के लिए है हु डजंट लाइक हु डोंट फील कंफर्टेबल इनफ इन अटेंडिंग क्लासेस इन अ ग्रुप. ठीक है, अगर आपको भीड़ भड़कम पसंद नहीं है, एंड इफ यू आर हैबिचुएटेड इन ऑफ टेकिंग सेशंस ऑन पर्सनल बेसिस, अगर आप प्राइवेट ट्यूटर्स के अधीन हो, तो दिस सेशन इज़ फॉर यू. अगर आपको पर्सनल मेंटोर चाहिए, तो 1-on-1 सेशन होंगे आपके, ऐसे ही लाइव क्लासेस की तरह. लाइव डाउट सॉल्विंग, मतलब कोई आपको जज नहीं करने वाला, नो मैटर हाउ मच यू नो माइन्यूट ऑफ द माइन्यूटेस्ट टॉपिक, माइनर टू मेजर डाउट्स यू अकोमोडेट और यू अक्यूमुलेट इन योर माइंड. वीकली रिपोर्ट से लेके आपके पेरेंटल काउंसलिंग, प्लस स्टडी प्लानर जो आपका वीकली बेसिस पे है, और सारे बेनिफिट्स जो हैं अन अकेडमी सब्सक्रिप्शन के, वो सब आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे. आइकॉनिक के लिए जो फीस है हमारी, वो है 2833 पर मंथ रुपीज़. ठीक है,
आप 6 months पे जा सकते हो, दैट इज हाईली रिकमेंडेबल, और फिर उसके बाद अपग्रेड कर सकते हो अपने प्लान को निधि 01 कोड लगा के. अगेन इट इज यूबिक्यूटस, दिस कोड अप्लाइज एवरीवेयर एंड एनीवेयर, सो प्लीज निधि 01 कोड लगा डालो और लाइव झिंगा लाला बना डालो. ओके अभी जो हमारा ऑफर है ना, ये फटाफट से एक्सपायर हो जाना है 6th of September को. ओके 16 August लिखा हुआ है, उसको थोड़ा सा करेक्ट कर लो. सो द ऑफर विल गेट एक्सपायर्ड. ये जो ऑफर है ना, फ्री सब्सक्रिप्शन का क्रिएटिव कॉर्नर CBSE सब्सक्रिप्शन, वो 6th of September विल बी द लास्ट डेट वेर इन द ऑफर गेट्स एक्सपायर्ड. और ये ना कुछ फर्स्ट 500 सब्सक्रिप्शन पर ही वैलिड होता है अगर आप इन मंथ्स के पैक को खरीदते हो, और इन मंथ्स के लिए आपको जो है ये ऑफर्स मिल रहे हैं. सो जस्ट डू इट. ओके वाई नॉट स्टार्ट इट फ्रॉम नाउ, बिकॉज टाइम इज योर मनी, डजंट इट, इजंट इट? ठीक है, वन स्टॉप सोल्यूशन में आपको सारे लेक्चर्स का, सारे सेशन का बता रही हूँ यार. आई कम अप विद माई सेशन एवरी, लाइक फ्रॉम एवरी मंडे टू सैटरडे एट 3:30 PM शार्प. इंग्लिश का आप सेशन देखते हो तो ये हमारा वन स्टॉप सोल्यूशन है. क्लास अपार्ट पे एग्जाम की प्रेपरेशन के लिए बेस्ट एजुकेटर्स आर देयर टू गाइड यू थ्रू. CBSE में क्लास 6 to 10 का सारा आपको कॉन्टेंट बना के दिया जा रहा है. अपडेटेड CBSE करिकुलम है, वन शॉट रिविजन हो रहा है, फिक्स स्केड्यूल है, क्यूरेटेड कॉन्टेंट है, मैथ्स से लेके सोशल स्टडीज, मतलब 2 बजे से लेके फ्रॉम 6:30 ऑनवर्ड्स योर स्केड्यूल इज टाइटली पैक्ड. आपको रिलीजियसली वीडियोस मिल रहे हैं फिक्स टाइमिंग पे, सो व्हाई नॉट ब्लॉक योर डेट्स फ्रॉम नाउ, है ना? तो निधि 01 कोड लगा लेना और इन सेशंस को अच्छे से अटेंड करो अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से. व्हेन एग्जाम्स आर अराउंड द कॉर्नर, प्लीज मेक श्योर दैट यू वॉच दीज वीडियोज, ताकि आपको एक क्लास में, एक सेशन में, एक टॉपिक डन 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 मिले. ओके अगेन डोंट फॉरगेट टू डाउनलोड द अनअकैडमी लर्निंग ऐप इन ऑर्डर टू एक्सेस ऑल दीज यू नो लेटेस्ट एंड फंडामेंटल फीचर्स ऑफ अनअकैडमी एंड मेक द बेस्ट यूज ऑफ इट एंड यूटिलाइज इट टू द फुलेस्ट मे बी. ओके सो द ऐप इज अवेलेबल एब्सोल्यूटली फॉर फ्री एंड इज अवेलेबल बोथ ऑन गूगल पे एज वेल एज ऑन ऐप स्टोर. डू नॉट फॉरगेट टू ट्राई निधि 01 कोड इन ऑर्डर टू अवेल द लेटेस्ट फीचर. कोई भी अनलॉक करना है किसी भी फीचर को फ्री में, तो निधि 01 कोड लगा डालो. ओके थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग इन. डोंट फॉरगेट टू like, share and subscribe to the channel which is Unacademy Class Apart, and I will try to hit your head off in my next session. Till then, bye bye, take care and like and share this very session. Okay, bye.